सो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल क्विक हेल्प टेक्नोलॉजी। सो आज का वीडियो हमारा होने वाला है डेल फुल KB399M कीबोर्ड के ऊपर। इससे पहले हमने इसकी अनबॉक्सिंग की थी, जिस पर ढेरों सारे कमेंट आए थे कि लोग पूछ रहे थे कि इसकी जो कीज होती हैं वो प्लास्टिक की है या फिर मेटल की या फिर रबड़ की। सो इस वीडियो में उन सभी का आपको जवाब मिल जाएगा। सो वीडियो को फुल वॉच करें। सो स्टार्ट हम करते हैं। सो फटाफट से हम इस कीबोर्ड को कनेक्ट करके देखते हैं कि यह कीबोर्ड कनेक्ट होता है, फिर उसके बाद में किस तरीके का लुक देता है। यह पूरी तरीके से RGB कीबोर्ड्स है। सो लेट्स गो स्टार्ट्स वीडियोस। जो इसके बैक साइड पर है उसमें टचफुल की ब्रांडिंग है। इसके साथ में एक 1 ईयर्स का गारंटी इसकी स्टिकर टाइप्स का लगा है, और जो इसके आगे एक छोटी सी LED मतलब स्क्रीन टाइप की दी गई है, जो देखने में बहुत अच्छी लगती है। और जो इस कीबोर्ड में 2 क्लिप्स हैं जिसकी सहायता से आप इस कीबोर्ड को आगे की तरफ ऊंचा कर सकते हैं और आसानी से आपको इस पर टाइपिंग कर सकते हैं। इसकी जो कीज है वो बहुत ही स्मूथली है, और ये कीज आप हल्के से भी प्रेस करेंगे तो भी प्रेस हो जाती है बिना किसी डाउट्स के। और जो इसकी कीज है वो ऊपर थोड़ी हार्ड प्लास्टिक की है, और जो नीचे है वो पूरी तरीके से रबड़ की है, वो भी पूरी तरीके से वाइट रबड़, जिससे हमारी जो RGB लाइट्स अंदर लगी हुई हैं वो पूरी तरीके से व्यू दे सकें। कीबोर्ड से वो पूरी तरीके से बहुत ही मुझको अच्छा लगा। अगर आप भी इस कीबोर्ड को बाय करना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं। मैंने इस कीबोर्ड को 499 रुपीज़ में बाय किया था। वो जो कीबोर्ड मेरा सेकंड कीबोर्ड था। इससे पहले हमने एक जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड बाय किया था, जो हमको वही 299 रुपये से करीब पड़ा था, और जो हमको अच्छा लगा और उसमें सेल चल रही थी, तभी हमने इस कीबोर्ड को बाय कर लिया। आज के लिए बस इतना ही। हमें लगता है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को भी लाइक कर दें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय।